जी, अस्सलाम वालेकुम। आई होप सब ठीक होंगे। अच्छा, यहाँ पे देखिए ऑप्शन आ गया है ना, डिपॉजिट टू एक्सचेंज। आपने इस पे टैप करना है। एक्सचेंजेस, यहाँ पे एक्सचेंजेस ही रहने देना है आपने। ठीक है, तो कंटिन्यू करना है। यहाँ पे मैं बायबिट सर्च जो है ना सिलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक है, यहाँ पे हमारा जो है ना, क्या कहते हैं, हमने कहा था बायबिट, सॉरी, बिटगेट पे करेंगे मगर बिटगेट का ऑप्शन नहीं आ रहा। तो बायबिट टीएम सिलेक्ट कर लेते हैं सेंड हर पे जाके। ठीक है, यस। अगर आपका बना हुआ है तो आपने यस कर लेना है, नहीं तो आप अपना बायोमेट्रिक का या ओकेक्स पे अगर करना चाहे तो ओकेक्स पे कर लें। ठीक है, तो आइए है पे जाता हूँ। ठीक है, यहाँ पे मैं बायोमेट्रिक का यूआईडी दे देता हूँ। 1 मिनट, सिंपल सा प्रोसेस मैं आपको करके दिखा देता हूँ। ठीक है, तो आपने क्या करना है कि यहाँ पे इसको मैं लॉगिन कर लेता हूँ। ठीक है, तो मैंने ये लॉगिन कर लिया है और यहाँ पे मैं जाता हूँ अपने अकाउंट में और मैं अपना जो है ना यूआईडी जो है वो कॉपी कर लेता हूँ। ठीक है, मैंने यूआईडी कॉपी किया और यहाँ पे मैं ये अपना यूआईडी भी लगा देता हूँ। ठीक है, और यहाँ पे मैं डॉक्स का जो है ना एड्रेस भी लगा देता हूँ अपना। डिपॉजिट पे जाके ना हम यहाँ पे एसेट्स में जाके आप यहाँ पे सर्च करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे डिपॉजिट पे आप जाएँ, डिपॉजिट क्रिप्टो पे आप जाएँ, यहाँ पे सर्च करेंगे। ठीक है, डॉक्स, डॉक्स सर्च करें आप, तो यहाँ पे आ जाएगा। ये आ गया नीचे। ठीक है, टोन ये आपने सेलेक्ट करना है और यहाँ पे ये आपने कॉपी करना है एड्रेस, और यहाँ पे ये मेमो भी लाजमी आपने कॉपी करना है। ठीक है, दोनों अपनी कॉपी किए। यहाँ पे आप अपना डॉग्स का जो है ये एड्रेस लगा लें और ये यहाँ पे आप मेमो भी लाजमी लगा लें। ठीक है, तो मेमो आपने लगा के ये सेंड कर लेना है। ठीक है, तो आइए कंफर्म पे मैं कर लेता हूँ। ये ऐसे आ जाएगा। ठीक है, सिर्फ आपने ऐसे ही करना है। ये आपका ये विड्रॉल पे चला गया है।